प्यारे बच्चों, देखो क्रिकेट। क्रिकेट को हिंदी में क्रिकेट कहते हैं। ये बल्ले और गेंद से खेला जाता है। ये है क्रिकेट। प्यारे बच्चों, देखो फुटबॉल। फुटबॉल को हिंदी में फुटबॉल कहते हैं। ये पैरों से खेला जाता है। ये है फुटबॉल किक्स, किकारा को जारी रखते हुए। प्यारे बच्चों, देखो हॉकी। हॉकी को हिंदी में हॉकी कहते हैं। ये स्टिक और बॉल से खेला जाता है। ये है हॉकी। प्यारे बच्चों, देखो बास्केटबॉल। बास्केटबॉल को हिंदी में बास्केटबॉल कहते हैं। इसमें बॉल को टोकरी में डालते हैं। ये है बास्केटबॉल। प्यारे बच्चों, देखो वॉलीबॉल। वॉलीबॉल को हिंदी में वॉलीबॉल कहते हैं। ये नेट के ऊपर खेला जाता है। ये है वॉलीबॉल। प्यारे बच्चों, देखो टेनिस। टेनिस को हिंदी में टेनिस कहते हैं। ये रैकेट और बॉल से खेला जाता है। ये है टेनिस। प्यारे बच्चों, देखो बैडमिंटन। बैडमिंटन को हिंदी में बैडमिंटन कहते हैं। ये शटल से खेला जाता है। है बैडमिंटन। प्यारे बच्चों, देखो टेबल टेनिस। टेबल टेनिस को हिंदी में टेबल टेनिस कहते हैं। ये टेबल पर खेला जाता है। ये है टेबल टेनिस। प्यारे बच्चों, देखो कबड्डी। कबड्डी को हिंदी में कबड्डी कहते हैं। ये एक पारंपरिक खेल है। ये है कबड्डी। कबड्डी जंप। प्यारे बच्चों, देखो खो खो। खो खो को हिंदी में खो खो कहते हैं। ये दौड़ने वाला खेल है। ये है खो खो। प्यारे बच्चों, देखो रेसलिंग। रेसलिंग को हिंदी में कुश्ती कहते हैं। यह ताकत का खेल है। ये है कुश्ती। प्यारे बच्चों, देखो बॉक्सिंग। बॉक्सिंग को हिंदी में मुक्केबाजी कहते हैं। ये रिंग में खेला जाता है। ये है मुक्केबाजी। प्यारे बच्चों, देखो चेस। चेस को हिंदी में शतरंज कहते हैं। यह दिमाग का खेल है। ये है शतरंज। प्यारे बच्चों, देखो लूडो। लूडो को हिंदी में लूडो कहते हैं। ये बोर्ड गेम है। ये है लूडो। प्यारे बच्चों, देखो करम। करम को हिंदी में कैरम कहते हैं। ये स्ट्राइकर से खेला जाता है। ये है कैरम। प्यारे बच्चों, देखो स्किपिंग। स्किपिंग को हिंदी में रस्सी कूद कहते हैं। यह कूदने वाला खेल है। ये है रस्सी कूद। प्यारे बच्चों, देखो रनिंग रेस। रनिंग रेस को हिंदी में दौड़ कहते हैं। यह तेज दौड़ने का खेल है। ये है दौड़। प्यारे बच्चों, देखो साइकिलिंग। साइकिलिंग को हिंदी में साइकिल चलाना कहते हैं। यह स्वास्थ्य के लिए अच्छा है। ये है साइकिल चलाना। प्यारे बच्चों, देखो हाइड एंड सीक। हाइड एंड सीक को हिंदी में छुपन छुपाई कहते हैं। यह मजेदार खेल है। ये है छुपन छुपाई। प्यारे बच्चों, देखो टग ऑफ वॉर। टग ऑफ वॉर को हिंदी में रस्साकशी कहते हैं। ये टीम के साथ खेला जाता है। बच्चों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।